आज ये हमारे पास एक गाड़ी और आई है, महिंद्रा की सिप्रो BS6। इसमें भी देख सकते हैं DF एरर नो स्टार्ट 133 किलोमीटर। हम स्कैनर लगाया हुआ है इसमें अपना। तो हमने इसकी गाड़ी को चेक किया। हमें इसकी मोटर ख़राब निकली। कस्टमर ने अब से 6 महीने पहले ये नई मोटर डलवाई थी। नई मोटर ख़राब हो चुकी है, ठीक है। तो जो पुरानी मोटर निकाली थी कस्टमर की, वो हमने दोबारा लगाई है। ये देख सकते हैं, पुरानी मोटर लगाई है हमने वापस से। ये हम प्रिपेयरिंग टेस्ट कर रहे हैं इसका। SCR ऑटो ऑयल टेस्ट कंप्लीट, ये भी हो गया है। मोटर चल रही थी लेकिन वो स्प्रे नहीं कर रही थी। मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह ये स्प्रे करती है। देखें, इसकी एक शर्त होती है, स्प्रे तब करती है मोटर जब हमारा कैटलाइज टेम्परेचर 80 डिग्री से नीचे हो, तभी प्रॉपरिंग टेस्ट कर सकते हैं हम, प्रीपेयरिंग टेस्ट। पानी पियो। पानी पीते हैं। देख सकते हैं, जो मोटर ख़राब बताई गई थी उसी को हमने लगाया है वापस। और ये मोटर बिल्कुल ओके है और स्प्रे भी बराबर कर रही है। जो भी अच्छा हुआ, मैं लिया ना, पैसे बना लेता उसके बाद। हाँ भाई, ये जो मोटर है आपकी, पहले आपने चेंज करवाई थी? जी हाँ, चेंज कराई थी। कितने महीने हो गए? ये 3-4 महीने हो गए। 3-4 महीने पहले चेंज कराई थी। जी तो पुरानी मोटर आपकी ख़राब बताई थी। हाँ, हमें ख़राब बताई थी, ये मोटर कब ख़राब हो और गई। अभी हमने कौन सी मोटर डाली है इसमें वापस? ये दूसरी मोटर डाली है हमारे, जो इसकी पुरानी थी। ये वाली हमारी गाड़ी में मोटर डाली है और हमको बता दिया था हमारी मोटर ख़राब है। ठीक है, कस्टमर की मोटर ख़राब बता दी थी वो, लेकिन मोटर ओके है। तो अभी हम ये देख सकते हैं कोड, वही 3 कोड आ रहे हैं जो अक्सर लोगों की समझ नहीं आते। ये कोड आसानी से जाते नहीं हैं, मिस्त्रियों को बहुत ज़्यादा परेशान कर देते हैं। तो इन्हीं कोडों को हम अभी हिस्ट्री में दिखाएंगे आपको। ये कोड हिस्ट्री में जाएंगे। तो मेरे भाइयों, देख सकते हो वो जो 133 किलोमीटर की रीडिंग आ रही थी वो जा चुकी है। और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। गाड़ी गियर में है। चेक लाइट गई और कोई किलोमीटर की रीडिंग भी नहीं आ रही। अब मैं आपको कोड दिखा देता हूँ। ये गाड़ी आ रही है, उसको पता लगा। जो हमारे कोड हैं वो चेक करा देता हूँ। ये जो हमारे कोड हैं वो हिस्ट्री में जा चुके हैं, देख सकते हैं। P2PA7, P2PA768, P2PAF, SR इन्वेस्टमेंट स्टार्ट इंफॉर्मेशन 2। कोड को क्लियर करेंगे, गाड़ी बंद कर लेते हैं, करेंगे इग्निशन ऑन और VDTC क्लियर ट्रबल कोड, VDTC नो ट्रबल कोड। ओके, हमारी गाड़ी हो गई है ओके।
हमारे कस्टमर भाई हैं ये कुछ कहना चाह रहे थे। जी भाई क्या कहोगे? भाई हम ये कहना चाह रहे थे, हमारी गाड़ी की मोटर ख़राब हो गई थी। जी। मोटर में क्या कमी आई थी ये हमें भी मालूम नहीं। हमने मिस्त्री को दिखाई, मिस्त्री बोला हमसे मोटर ख़राब है। ठीक है। हमने चलो कहा गुजर करके जो भी, मैं कहा चलो डाल दो मोटर, इतने पैसों का है ना हम पे जो नहीं डलवा दें, तो वो बोले सेकेंड हैंड डलवा लो सही चलेगी। अच्छा। मैं चलो ठीक है डाल दो। साहब उन्होंने हमसे 5-6 हज़ार रुपये हमने ठग लिए। अच्छा। 2-3 महीने उसकी मोटर चल के दी। अच्छा। अब हमने अपनी मोटर हमने दूसरे मिस्त्री को दिखाया मुरादाबाद में, इनका नाम है क्या नाम है, फैज़ान भाई को। अब इन्होंने बेचारों ने हमारी इतनी मेहनत करी कि हमारी वही जो पुरानी मोटर कंपनी की थी गाड़ी के साथ की, वो हमारी इन्होंने चालू कर दी। तो भाई लोगों मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ, भट्टियों से दूर रहो, अच्छे इंसान के पास आओ जो आपकी अच्छे से काम कर सकें। इन्होंने बेचारों ने हमारी इतनी मेहनत करी है कि हमारा नुकसान होने से बचा दिया। हालांकि हमारे इतना वजूद नहीं था इस टाइम पे, हम परेशान चल रहे हैं कि हम मोटर डलवा लेते हैं। हमारे हालात ये थे कि हम गाड़ी अपनी खड़ी कर देते क्योंकि हमारा इतना कब्जा नहीं था, हम तो पैसे नहीं थे। इन्होंने बेचारों फैजान भाई ने हमारी इतनी मदद करी कि हमारी गाड़ी कमाने खाने लायक कर दी। अरे भाई इनका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप लोग आएँ मुरादाबाद डबल फाटक के नीचे फैजान भाई से मिलें, और ये काम बहुत बढ़िया करते हैं, मिस्त्री बहुत टॉप के हैं। इनका नंबर है, शुक्रिया शुक्रिया मेरे भाई। अपना नंबर भी डाल दो, मेरा नंबर पड़ा हुआ है डिस्क्रिप्शन में। अच्छी तुम्हारी वाली अब निकाल ली उसकी मिस्त्री निकाल ली, उसकी निकालिए। तो भाइयों गाड़ी हो चुकी है ओके, तुम्हारी वाली प्राइवेट डाल ठीक है। तो उससे चाहे ढंग से चेक नहीं होगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अपना ख्याल रखें और काम अच्छे से करते रहें। आए तो देर से आए, कोई बात ना, देर से